हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज हम आ गए हैं अपने खुतवाही में, नदी धरी। ये देखिए, अपन लोग का धान सूखने की स्थिति में आ गया है। सुबह सुबह धूप पानी मोती के समान चमक रहा है। ये आप देख सकते हैं हमारे धान की फसल को। नदी भी है, उसके बगल में जंगल भी है। ये देखिए, कितना अच्छा किनारा छूट रहा है, इधर दिख रहा है। ये देखिए जंगल, पश्चिम दिशा में बांस का पेड़।